नमस्कार दोस्तों, मेरे चैनल में आपका स्वागत है। बारिश का टाइम है तो आपके आसपास भी पानी रहता होगा। मैंने आपको दिखाने के लिए एक प्रयोग किया है। तो मैंने पानी की बोतल में 36 घंटे तक जीवात रखा है और फिर मच्छर बन के तैयार हो जाते हैं। तो इसलिए आपके आसपास भी पानी रहता हो तो तुरंत उसका निकाल करें। और वीडियो पसंद आए तो लाइक शेयर और सब्सक्राइब जरूर करें चैनल को। धन्यवाद।